आज हम बात करने वाले बेस्ट गेमिंग कीबोर्ड अंडर पर्टिकुलर प्राइस पॉइंट के बारे में। 500 से रेंज करते करते हम 5000 रुपीज़ तक जाएंगे। मतलब पहले हम देखेंगे बेस्ट कीबोर्ड अंडर 500 रुपीज़, फिर देखेंगे बेस्ट कीबोर्ड अंडर 1000 रुपीज़, फिर 1500 रुपीज़, फिर 2000 रुपीज़ एंड ऐसे रेंज करते करते हम 5000 रुपीज़ तक जाएंगे। और ये सारे कीबोर्ड्स मैंने सिर्फ और सिर्फ गेमिंग के प्रेफरेंसेस सिलेक्ट किए हैं, इसलिए हम रेड स्विचेस को ज़्यादा प्रेफरेंस देंगे ब्लू और ब्राउन स्विचेस के ऊपर, क्योंकि इंडिया में रेड स्विचेस आर कंसिडर्ड टू बी बेस्ट फॉर गेमिंग। वही इस वीडियो में जो भी वेबसाइट्स मैंने आपको सजेस्ट किए हैं वो सारी ट्रस्टेड है, वहाँ से मैंने भी बहुत सारी चीज़ें ऑर्डर की है। तो हे व्यूअर्स, वेलकम बैक टू द पर्सनल कंप्यूटर शो। बेस्ट कीबोर्ड अंडर 1000 रुपीज़ है रेड ड्रैगन की तरफ से डायस K509। ये ऑफ कोर्स सेमी मेमोरेंट कीबोर्ड है। 1000 रुपीज़ के अंदर आपको मैकेनिकल कीबोर्ड देखने के लिए नहीं मिलते। इसमें आपको 25 एंटी घोस्टिंग कीज दी जाती है। बात की जाए RGB की तो इसमें आपको पर की RGB नहीं मिलती, बट हाँ इसमें 6 RGB मोड्स मिलते हैं जिनमें आप टॉगल कर सकते हो। इसमें आपको 7 स्टेशनरी कलर जैसे कि रेड, येलो, ब्लू वगैरह भी मिल जाते हैं सेट करने के लिए टू मैच योर सेटअप। ये अच्छे ब्रेडेड वायर के साथ आता है, वाटर रेजिस्टेंट भी है ये, एंड ओवरऑल इसकी जो बिल्ड क्वालिटी है वो भी प्राइस के हिसाब से बहुत बढ़िया है। तो रेड ड्रैगन डायस K509 की करंट प्राइस चल रही है 1090 रुपीज़ अमेजोन पर। नेक्स्ट है बेस्ट कीबोर्ड अंडर 1500 रुपीज़ एंटी स्पोर्ट्स MK1000। इस कीबोर्ड में आपको रेड ओटेमो स्विचेस मिलते हैं, और जैसे कि आपको पता ही होगा रेड स्विचेस आर कंसिडर्ड टू बी बेस्ट फॉर गेमिंग इन इंडिया, क्योंकि रेड स्विचेस का ट्रैवल स्पीड और रिस्पॉन्स टाइम बहुत कम होता है, जो आपको गेमिंग में प्रेफरेंस देता है एज कम्पेयर टू ब्लू स्विचेस एंड ब्राउन स्विचेस। इस प्राइस पॉइंट पर रेड स्विचेस वाला कीबोर्ड मिलना बहुत बड़ी बात है। इसमें आपको फुल की एंटी घोस्टिंग दी जाती है, बट हाँ ये कीबोर्ड 10 की लेस कीबोर्ड है, इसमें आपको नंपैड नहीं दिया जाता। एंड इस कीबोर्ड में आपको हर लाइन पे अलग अलग RGB कलर दिए जाते हैं जिन्हें आप चेंज नहीं कर सकते, बस 6 बैकलाइट इफेक्ट में टॉगल कर सकते हो। सिंगल कलर पूरे कीबोर्ड को आप इसमें नहीं दे सकते। इस कीबोर्ड की भी जो बिल्ड क्वालिटी है वो ठीक ठाक है। तो एंटी स्पोर्ट्स MK1000 की करंट प्राइस चल रही है 1500 रुपीज़ अमेजोन पर। बेस्ट कीबोर्ड अंडर 2000 रुपीज़ है कॉस्मिक बाइट CBGK28 वैंथ। ये कीबोर्ड और पिछला किबोर्ड पूरा सेम है। इसमें भी आपको रेड स्विचेस मिलते हैं, ऑल के एंटी घोस्टिंग का फीचर दिया जाता है। तो इसमें आपको नंपैड मिलता है जो पिछले कीबोर्ड में आपको नहीं मिलता था। RGB का भी सीन इसमें और पिछले कीबोर्ड में पूरा सेम है। इसमें भी आप सिंगल कलर RGB सेट नहीं कर सकते। बिल्ड क्वालिटी पिछले कीबोर्ड से थोड़ी और बेटर है, और इसी की वजह से और नंपैड होने की वजह से मैंने इसे उसके ऊपर सिलेक्ट किया है। तो कॉस्मिक बाइट CBGK28 वैंथ की करंट प्राइस चल रही है 1800 रुपीज़ अमेजोन पर। बेस्ट कीबोर्ड अंडर 2500 रुपीज़ है EvoFox Katana Pro RGB। ये भी ओटेमो के रेड स्विचेस के साथ आता है, बट ये एक 10 की लेस कीबोर्ड है। इसको मैंने CBGK28 के ऊपर इसलिए चूज़ किया क्योंकि इसमें आपको फुल्ली कस्टमाइजेबल RGB दी जाती है अनलाइक CBGK28। वही बाकी सब फीचर्स सेम है, ऑल के एंटी घोस्टिंग वगैरह वगैरह। बात की जाए बिल्ड क्वालिटी की तो इसकी बिल्ड क्वालिटी प्राइस के हिसाब से बहुत बढ़िया है। इसमें आपको ब्रेडेड केबल दिया जाता है जो नॉर्मल केबल है उससे कहीं ज़्यादा बेटर होती है। तो EvoFox Katana Pro RGB की करंट प्राइस चल रही है 2300 रुपीज़ अमेजोन पर। अब बात कर रहे थे बेस्ट कीबोर्ड अंडर 3000 रुपीज़ की। ये कीबोर्ड मेरे दिल के बहुत ज़्यादा करीब है क्योंकि इसे मैं पर्सनली ओन करता हूँ। इस कीबोर्ड को मैं 2 साल से यूज़ कर रहा हूँ और मुझे इसमें एक भी दिक्कत देखने के लिए नहीं मिली। ये कीबोर्ड है रेड ड्रैगन Surara K582। इस कीबोर्ड में आपको रेड स्विचेस मिलते हैं ओटेमो ब्रांड के, एंड ये पर की RGB के साथ आता है। इसमें आप हर की को अलग अलग कलर दे सकते हो विद द हेल्प ऑफ इट्स सॉफ्टवेयर। इसमें भी आपको ऑल की एंटी घोस्टिंग, N की रोल ओवर और विंडोज़ की लॉकिंग का फीचर दिया जाता है। इसकी वायर की बिल्ड क्वालिटी भी अच्छी खासी है, ब्रेडेड नहीं है तभी भी अच्छी खासी है। एंड इसमें आपको कोरिजन रोकने के लिए गोल्ड प्लेटेड USB भी दी जाती है। बिल्ड क्वालिटी की बात की जाए तो इस प्राइस पॉइंट पर इसकी बिल्ड क्वालिटी बहुत ज़्यादा अच्छी है। मैं इस कीबोर्ड को पर्सनली बहुत ज़्यादा रिकमेंड करता हूँ। तो उसकी सबसे कम प्राइस चल रही है Computex स्टोर पर, चाहिए आपको मिल रहा है 2800 रुपीज़ का। बेस्ट कीबोर्ड अंडर 4000 रुपीज़ है रेड ड्रैगन Brahma K586। इस कीबोर्ड में आपको ओटेमो के रेड स्विचेस मिलते हैं, बट इसमें आपको एक रिस्ट रेस्ट भी दिया जाता है फॉर कंफर्ट, जिससे आप लॉन्ग आवर्स तक गेमिंग कर सकते हो। एंड ये रिस्ट रेस्ट आपको कोई भी पिछले वाले कीबोर्ड में नहीं मिलता था, बट इसमें मिलता है। एंड इसमें एक स्पेशल एड ऑन फीचर भी आपको दिया जाता है। एंड इसका स्पेशल एड ऑन फीचर है इसमें मिलने वाला वॉल्यूम कंट्रोल नॉब, जिससे आप इसकी ऑफकोर्स वॉल्यूम कंट्रोल कर सकते हो। वही ये भी फुल्ली कंट्रोलेबल RGB के साथ आता है। इसकी बिल्ड क्वालिटी पिछले सारे कीबोर्ड से बेटर है।
ऑफकोर्स इसमें भी आपको ऑल की एंटी गोस्टिंग, विंडोज़ की लॉक इन एंड असाइनेबल माइक्रो कीज मिलती है। तो रेडड्रैगन ब्रह्मा K586 की करंट प्राइस चल रही है 3800 रुपीज़ कंप्यूटेक्स स्टोर पर। हमारे लिए इसका बेस्ट कीबोर्ड है अडाटा XPG समनर। इस कीबोर्ड में आपको चेरी MX के रेड स्विचेस मिलते हैं जो ओटेमू के रेड स्विचेस से कंपैरेटिवली बेटर होते हैं इन फील एंड परफॉर्मेंस। इसमें भी आपको वॉल्यूम कंट्रोल नॉब मिलता है एंड इसका सबसे हाईलाइटिंग फीचर है इसमें मिलने वाला USB 2.0 पास थ्रू, जिसके थ्रू आप माउस या पेन ड्राइव या जॉयस्टिक कीबोर्ड पर ही लगा सकते हो। पीसी के पीछे जाने की कोई ज़रूरत नहीं। ऑफकोर्स इसमें भी आपको ऑल की एंटी गोस्टिंग, विंडोज़ की लॉक इन एंड एन की रोल ओवर का फीचर दिया जाता है। बिल्ड क्वालिटी की बात की जाए तो इस कीबोर्ड की बिल्ड क्वालिटी पिछले सारे कीबोर्ड से जो इस लिस्ट में थे उन सबसे बेटर है एंड ऑफकोर्स इसमें भी आपको ब्रेडेड केबल दिया जाता है। तो हमारे इस लिस्ट का सबसे बेस्ट कीबोर्ड जो आता है 5000 रुपीज़ के अराउंड अडाटा XPG समनर, इसकी प्राइस चल रही है 5040 रुपीज़। ये सारे कीबोर्ड्स मैंने स्पेक्स देखकर, फिजिकल रिव्यूज़ देखकर और पर्सनल ओपिनियन से रैंक किए हैं। अगर आपको लगता है कोई भी प्राइस पॉइंट पर और कोई कीबोर्ड ज़्यादा बेहतर हो सकता था तो उसे कमेंट्स में ज़रूर लिखना। अगर मुझे सही में लगा कि वो ज़्यादा बेहतर हो सकता था तो मैं इस कमेंट को पिन भी कर दूंगा। तो अगर आपको बेस्ट कीबोर्ड अंडर पर्टिकुलर प्राइस पॉइंट देखना है तो यहाँ क्लिक कीजिए, और अगर आपको बेस्ट माउस अंडर पर्टिकुलर प्राइस पॉइंट देखना है तो यहाँ क्लिक कीजिए। फिर मिलता है अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय श्री कृष्णा।